morning, students. Today we are going to discuss about a story, The Open Window. And this is a very interesting story. And this story is written by Hector Hugh Munro. Student, here you can see the picture of Hector Hugh Munro. And this writer is famous for their surprise ending. And he was widely known by his pen name Saki. Or you can say the nickname. His nickname is Saki. Before starting the story, we will have to discuss the main character of the story. The main character of the story are Mr. Frampton Nuttall, a lady, Mrs. Sappleton, and a young girl of 15. She was the niece of Mrs. Sappleton and her name was Vera. So these are the main character of the story. The story begins when Mr. Frampton Nuttall arrived Mrs. Sappleton's home, and that time Mrs. Sappleton was busy, so her niece Vera opened the door and both are talking with each other. You can see here, you can see the picture. The two people are sitting there. One is Vera and second one is Mr. Nuttall. As you can see in the picture, two people are discussing with each other. Actually, Mr. Frampton Nuttall is a visitor to the area and to the home, and he suffers from a nerves condition, and he comes with the letter of introduction from his sister and has come to the countryside to relax. Actually, mein jo Mr. Nuttall the, he was suffering from the nerves condition. Unko mansik roop se koi bimari hui hui thi. So that's why unki jo sister thi, unhone unko advise kiya tha ki you should have to go countryside for the relax. So that's why he came here, Mrs. Sappleton's house. And because jo Mr. Nuttall ki jo sister thi, wo already Mrs. Sappleton's ke saath reh chuki thi us particular area mein. So that's why she has given the description and she has given the letter to Mr. Nuttall, and you should have to go. Actually, Open Window tells the tale of Mr. Frampton Nuttall, who on the advice of his doctor traveled to a village to effect a cure of his nervous condition. So that's why he came here. And now you can see the picture here. Both are discussed with each other because that time Mrs. Sappleton was busy somewhere. In the above line of this story, the writer want to tell Mr. Frampton is confused whether the Mrs. Sappleton is widow or the married lady, because when he see the structure of the room, he feels that there will be also a male member. Kyunki jab Vera aur Mr. Nuttall dono discuss kar rahe the, तो उस समय मिस्टर नटल को लगा कि यहाँ पर कोई मेल मेंबर रहता भी है कि नहीं, लेकिन जब उन्होंने रूम का स्ट्रक्चर देखा कि सम क्लॉथ्स वर कैप्चर्ड देयर, सो ही वाज थॉट दैट कि कोई मेल मेंबर भी यहाँ पर रहता होगा. देन आफ्टर सम टाइम व्हाट हैपन व्हेन वेरा वाज टॉकिंग टू मिस्टर नटल, दैट टाइम मिस्टर नटल वाज watching a window again and again. Actually, that one window was open, and that was not the good season for opening the window. That was the quite warm for the time of year. So Mr. Nuttall was watching one window again and again. Then Vera asked to Mr. Nuttall, Mr. Nuttall, why you are looking this window again and again? And she says to Mr. Nuttall that you must be thinking why the window is open in quite warm for the time of year. और वेरा उनको बोलती है कि आप उस विंडो को बार बार क्यों देख रहे हैं, और आपको ऐसा लग रहा होगा कि इस सीजन में भी, इतनी गर्मी के सीजन में भी ये खुली हुई क्यों है. When the Nora known that Mr. Frampton did not know anything about Mrs. Sappleton too, she makes a story for that. Then afterwards what happened, because Vera was also feeling boring, so whenever she was discussed with Mr. Nuttall, she was thinking that कि मुझे अपनी कॉन्वर्सेशन को मिस्टर नटल के साथ आगे बढ़ाना चाहिए. वो सोचती है कि मुझे कुछ और कॉन्वर्सेशन मिस्टर नटल के साथ करना चाहिए. देन वेरा टोल्ड टू मिस्टर नटल, मिस्टर नटल, यू नो वन ट्रेजिडी हैव डन विद माई आंट.
वो मिस्टर नटल को बताती है कि मिस्टर नटल आपको पता है मेरी आंटी के साथ एक ट्रेजिडी हो गई है। तो मिस्टर नटल वो बोलते हैं विच टाइप ऑफ ट्रेजिडी कैन यू टेल मी। देन वेरा उनको बताती है शी सेज वाइल विजिटिंग हिज नेबर मिस्टर नटल मीट्स यंग वेरा एक्सप्लेन दैट हर अंकल एंड हिज ब्रदर इन लॉ ड्रॉन इन अ बॉग 3 years ago on a hunting trip and that her aunt leaves the window open because she believes that they will eventually return. One day they will definitely return because their dead bodies never found. वेरा मिस्टर नटल को बताती है कि मेरी आंटी का ऐसा सोचना है कि मेरे अंकल और उनके दो भाई 3 साल पहले हंटिंग के लिए गए थे और अभी तक वो लौटे नहीं हैं। तो मेरी आंटी को लगता है कि इवेंचुअली दे विल बी रिटर्न डेफिनेटली दे विल रिटर्न बिकॉज वी नेवर फाउंड देयर डेड बॉडी हमको उनकी डेड बॉडी नहीं मिली है अभी तक सो स्टिल शी इज़ वेटिंग दैट्स वाई ऑल द टाइम दैट वन विंडो इज़ ओपन। और उसके बाद वो थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन भी बताती है शी टेल सम डिस्क्रिप्शन ऑफ द पीपल कि माई अंकल वोर द वाइट कोट है ना एंड द ब्रदर ऑफ माई अंकल ऑल्सो वेयरिंग अ हैट दे आर हैविंग वन गन एंड वन डॉग इज ऑल्सो वेंट अलॉन्ग विथ देम। तो इस तरीके का डिस्क्रिप्शन वो मिस्टर नटल को बताती है एंड वॉट एवर डिस्कशन आई टोल्ड यू That one you can see in this picture. आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि दो लोग आपस में डिस्कस कर रहे हैं एक है वेरा और सेकेंड वन है मिस्टर नटल। सो दिस वन डिस्कशन आई हैव डिस्कस विद यू। दिस पैराग्राफ आई होप यू डोंट माइंड द ओपन विंडो सेड मिसेस सेपल्टन ब्रिस्कली माई हजबेंड एंड ब्रदर विल बी होम डायरेक्टली फ्रॉम द शूटिंग। वॉट एवर द paragraph have given here I am just explaining you what happened. After some time after a while Mrs. Sappleton comes after getting free from her work. थोड़ी देर बाद Mrs. Sappleton अपने काम से free होकर आती हैं और just she was showing the apologies और अपनी apology you know apology means क्षमा मांगना किसी से sorry बोलना वो बोलती हैं कि I am apologies for that because I am little bit late एंड आई होप वेरा एंटरटेन यू। और वो मिस्टर नटल को बोलती हैं कि मैं आशा करती हूँ कि वेरा ने आपको अच्छे से एंटरटेन किया होगा एंड आई एम सॉरी फॉर दैट आई एम अ लिटिल बिट लेट। इन द लास्ट पैराग्राफ ऑफ दिस पेज यू कैन सी दैट एंड आई एम एक्सप्लेनिंग यू ऑल्सो मिसेस सेपल्टन वॉज डिस्कस अबाउट हर हजबेंड and their brother in front of Mr. Nuttall. And she tells to Mr. Nuttall, my husband and my husband's brother are going to be come after hunting, so that's why I am waiting for them. वो उनको बताती हैं कि मैं उनका वेट कर रही हूँ मेरे हस्बैंड और उनके दो ब्रदर मेरे ब्रदर इन लॉ हंटिंग से लौटने वाले हैं सो दैट्स वाई आई हैव जस्ट ओपन दिस विंडो इसलिए मैंने इस विंडो को ओपन रखा है बिकॉज डेली दे कम ओनली विद दिस वे एंड वेन एवर दे कम आफ्टर हंटिंग तो उनके जो कपड़े होते हैं वो बहुत गंदे होते हैं ना उनके शूज़ वगैरह बहुत गंदे होते हैं दैट्स वाई दे हैव स्पॉइल माई कारपेट तो वो मेरे कारपेट को ख़राब कर देते हैं सो दैट्स वाई ऑल द टाइम आई हैव जस्ट ओपन दिस विंडो इसलिए इस विंडो के थ्रू ही वो आते हैं सो शी टेल टू मिस्टर नटल। Then Mr. Nuttall is also discuss about their nervous condition. Mr. Nuttall भी उनको बताते हैं कि मेरी थोड़ी मानसिक स्थिति सही नहीं थी I am the suffering from the nerves condition. तो मेरी सिस्टर ने मुझे बताया कि you should have to go Mrs. Sappleton's house. In this village you should have to go. So that's why she has given some description here. And while discuss with each other, Mr. Nuttall was thinking that he Mrs. Sappleton brain condition is not well and he was thinking that her mental condition is not good क्योंकि मिस्टर नटल को ऐसा लग रहा था कि वेरा ने उनको बताया था कि 3 years ago उनके हस्बैंड और उनके ब्रदर इन लॉ की डेथ हो चुकी है बट स्टिल शी इज़ वेटिंग है ना तो उनको ऐसा लग रहा था कि जो मिसेस सेपल्टन है इनकी दिमागी हालत ठीक नहीं है एंड दैट वाई मिस्टर नटल वॉज ऑल्सो फीलिंग वेरी
स्कैरी और उनको थोड़ा थोड़ा डर भी लग रहा था. एंड वॉट एवर दे आर डिस्कस विद ईच अदर और द वॉट एवर द मेंटल स्टेटस ही जस्ट टेलिंग टू द मिसेस सैपल्टन बट वाइल डिस्कस विद ईच अदर ही वॉज फीलिंग वेरी अफ्रेड. स्टूडेंट्स हेयर यू कैन सी सम मीनिंग. फर्स्ट वन इज मोर. से मोर. हाई लैंड कवर्ड विद ग्रास एंड बशेस. ऐसी जगह जो कि ग्रासेस और घास से और झाड़ियों से कवर्ड हो. ट्रेचरस. ट्रेचरस मीन्स डेंजरस. द थर्ड वन इज बॉग. बॉग मीन्स वेट एंड सॉफ्ट लैंड और यू कैन से दलदल. क्योंकि वो मिसेस सैपल्टन और उनके हस्बैंड और उनके ब्रदर गए हुए थे ना हंटिंग के लिए. सो दे हैव ड्रॉन इन अ बॉग. सो दैट वन बॉग इज दिस. द नेक्स्ट इज शडर. शडर मीन्स शिवर. शिवर करना, थरथराना, कांपना, डरना. घेस्टली मीन्स एक्सट्रीमली अनप्लीजेंट. क्योंकि जब वेरा ने उनको बताया था, द वेरा टोल्ड 3 years ago, all three have died and the Mrs. Appleton was telling one another story. So that's why this was the hasty moment for Mr. Nuttall. And the next is delusion. Delusion means false belief. किसी की झूठी बात पे भरोसा कर लेना. And the next one is infirmities, means weaknesses, कमजोरी. Now we have already discussed about the two conversation. One conversation was going on between Mr. Nuttall and Vera and the second conversation was going on between Mr. Nuttall and Mrs. Sappleton. Mrs. Sappleton ने उनको सारी चीज़ें बता दी थी कि my husband and my brother-in-law are going to become after hunting and I'm waiting for them. That's why I'm just open this window. And the another story Vera told कि 3 years ago all three have died and still their dead body have never found. So वहाँ पर जो मिस्टर नटल थे ही वॉज फीलिंग वेरी स्कैरी और उनकी बॉडी पूरा शिवर कर रही थी. शिवर वर्ड वी हैव ऑलरेडी जस्ट डिस्कस इन द वर्ड मीनिंग. व्हेन द कम्युनिकेशन एंड द डिस्कशन वॉज गोइंग ऑन बिटवीन मिस्टर नटल एंड मिसेस सैपल्टन देन वॉट हैपन. मिसेस सैपल्टन वॉज वॉचिंग अगेन एंड अगेन ऑन दैट वन विंडो एंड मिस्टर नटल वॉज ऑल्सो वॉचिंग दैट वन विंडो बिकॉज ही वॉज फीलिंग वेरी स्कैरी. क्योंकि उनको डर लग रहा था कि मिसेस सैपल्टन उनका ईगरली वेट कर रही हैं और जबकि वो तो कभी आने वाली नहीं है. दे आर नो मोर. तो वो भी काफ़ी डर रहे थे. लेकिन सडनली क्या हुआ. वॉट हैपन वेन एवर मिसेस सैपल्टन वॉज वॉचिंग एट द विंडो एंड ही वॉज स्टार्टेड शाउटिंग ओ दे आर जस्ट गोइंग टू बी कम. तो जैसे ही मिसेस सैपल्टन ने ऐसे बोला कि वो आने वाले हैं, वो दिख रहे हैं मुझे, तो जो मिस्टर नटल थे ही वॉज फीलिंग वेरी स्कैरी. वो डर गए. हाउ इट कैन बी पॉसिबल. और यू कैन सी इन द पिक्चर द थ्री पीपल आर कमिंग फ्रॉम दैट साइड एंड वन हु इज़ जस्ट स्टैंड इन बिटवीन ही इज़ वियरिंग द वाइट कोट. जैसा कि वेरा ने डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी बताया हुआ था कि मेरे जो अंकल हैं उन्होंने वाइट कोट पहना हुआ है. एंड वन यू कैन सी वन डॉग इन द पिक्चर ऑल्सो. यू कैन सी वन डॉग इन ऑल्सो विद दैम. तो जैसे ही मिस्टर नटल ने ये सारी चीज़ें देखी ही वॉज फीलिंग वेरी स्कैरी. हाउ इट कैन बी पॉसिबल ऑल थ्री कम्स फ्रॉम दैट साइड एंड ही वॉज थिंकिंग कि एज एंड ही वॉज जस्ट शिवरिंग लाइक दिस एज ही हैज सॉ अ घोस्ट. और वो ऐसे शिवर करने लगे जैसे कि उन्होंने किसी भूत को देख लिया हो. देन जैसे ही मिस्टर नटल ने उन तीन लोगों को आते हुए देखा, एज सून एज मिस्टर नटल सॉ दैट The three peoples were coming from that side. He picked up his hat and his stick and ran away from there, escaping with a bicycle he was about to hit. और वो ऐसे दौड़े वहाँ से जैसे कि उन्होंने किसी भूत को देख लिया हो और उन्होंने अपनी हैट को पकड़ा, जल्दी से स्टिक को उठाया and he has ran away from that side. And one person was coming from that side. He was on bicycle. वो bicycle पर था और वो he was just about to be hit. और ऐसा लगा मतलब थोड़े जो Mr. Sappleton थे वो गिरते गिरते सॉरी Mr. Nuttall जो थे वो गिरते गिरते बचे. वो इतना ज़्यादा scary हो गए थे, इतना ज़्यादा डर गए थे and he just pick up his head, stick and ran away from there. Then after some time when Mrs. Sappleton's husband and his brother entered in the house and they are asking, जब वो घर के अंदर आए और उन्होंने पूछा कि why this man is running like this, ये व्यक्ति ऐसे क्यों भाग रहा था. When Mrs. Sappleton said that I don't know,
why he was running like this? और उन्होंने कहा, मिसेस एपल्टन ने कहा कि अभी तो ये अपनी नर्व्स कंडीशन के बारे में मुझसे डिस्कस कर रहे थे, है ना. ही वॉज अ वेरी नॉर्मल मैन, बट पता नहीं, आई डोंट नो वॉट हैपन. ही वॉज जस्ट ओनली डिस्कस अबाउट हिज इनलेस एंड आई डोंट नो सडनली वॉट हैपन एंड ही रेन एज ही सॉ अ घोस्ट. और ये ऐसे भागे यहाँ से जैसे कि इन्होंने किसी भूत को देख लिया हो. स्टूडेंट्स, हेयर ऑल्सो यू कैन सी सम इम्पॉर्टेंट वर्ड मीनिंग. फर्स्ट वन इज इमिनेंट, मीन्स अबाउट टू हैपन, जो होने वाला है. मैकिंटोश, अ फुल लेंथ वाटरप्रूफ कोट, विच वन हैव वियर, मिसेस एपल्टन्स हस्बैंड. फुल कोट होता है जो कि मिसेस एपल्टन के हस्बैंड और उनके दो ब्रदर्स ने पहना हुआ था, जो कि वाटरप्रूफ कोट होता है बारिश से बचने के लिए. थर्ड वन इज पैरिया, समवन होम अदर्स कीप अवे फ्रॉम, किसी को किसी व्यक्ति से बचाना. सो दीज आर द वर्ड्स एंड दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड्स दैट वन यू शुड हैव टू रिमेंबर इन योर माइंड. देन आफ्टरवर्ड्स व्हाट हैपन व्हेन मिसेस सेपल्टन वाज टेलिंग एवरीथिंग टू हर हस्बैंड, जब वो अपने हस्बैंड से सारी चीज़ें बता रही थी कि ये मिस्टर नटल थे एंड ही वॉज द सफरिंग फ्रॉम द नर्व्स कंडीशन और ये यहाँ पर अपने माइंड को रिलैक्स करने के लिए आए थे एंड ही वॉज जस्ट टेलिंग अबाउट हिज मेंटल इलनेस. देन सडनली जैसे ही उन्होंने आप लोगों को देखा, एज दे हैव सीन टू यू, देन वॉट आई डोंट नो वॉट हैपन, सडनली ही रेन अवे एज ही सॉ अ घोस्ट, और ऐसे भागे जैसे उन्होंने किसी भूत को देख लिया हो. While this discussion, Vera was also there and she was watching everything. जो वेरा थी वो सारा discussion सुन रही थी और उसको पता था, she known the valid reason, what is the reason behind it, why Mr. Nuttall have ran away like this, क्यों ऐसे भागे वो बिना कुछ बताए, है ना, बिना कोई बात किए. तो उसको पता था everything, because she told another story in front of Mr. Nuttall and the one another story she just wanted to tell you Mrs. Sappleton. अब वो Mrs. Sappleton को भी कोई एक स्टोरी बनाना चाहती थी, बताना चाहती थी एक स्टोरी. अब वो स्टोरी क्या थी, दैट वन वी विल डिस्कस. क्योंकि जो नो दैट वन गर्ल है, दैट वन नेम इज़ वेरा. वेरा इज़ अ वेरी इमेजिनेटिव गर्ल, वो बहुत इमेजिनेटिव गर्ल है, बहुत इमेजिनेशंस उसके माइंड में चलते हैं, तो वो बहुत जल्दी क्विकली इमेजिनेट करती है चीज़ों को. देन आफ्टरवर्ड्स वेरा टोल्ड टू मिसेस सेपल्टन, वो मिसेस सेपल्टन को उसने बताया कि जो मिस्टर नटल हैं एक बार एक सीमेंट्री में फंस गए थे, सीमेंट्री में फंस गए थे. सीमेंट्री इज अ प्लेस वेयर डेड पीपल बर्ड, जहाँ पे जो लोगों की डेथ हो जाती है उनको दफनाया जाता है. तो वो उनको बताती है कि वंस व्हेन ही वेंट ऑन अ सीमेट्री वेयर ही वॉज सराउंडिंग बाय अ गैंग ऑफ द डॉग्स, और वहाँ पे उनको एक डॉग की गैंग ने उनको घेर लिया था. सो एंड ही वॉज सराउंडेड बाय अ गैंग ऑफ डॉग एंड ही हैड टू स्पेंड द होल नाइट, और उनको वहाँ पे अपनी पूरी रात उस सीमेट्री में ही निकालनी पड़ी. सो दैट्स वाई ही वॉज वेरी अफ्रेड वेन एवर ही सॉ दैट वन डॉग. यू कैन सी द पिक्चर, वन डॉग इज ऑल्सो कमिंग फ्रॉम अलॉन्ग विद दिस थ्री पीपल, इन तीन लोगों के साथ एक डॉग भी वहाँ से आ रहा है. तो वेरा ने यहाँ पे एक इमेजिनेटिव स्टोरी बताई कि जो मिस्टर नटल हैं उनको डॉग से बहुत डर लगता है, क्योंकि एक बार वो ही हैव ऑल्सो जस्ट स्टक बाय अ गैंग ऑफ डॉग, डॉग की गैंग के बीच में वो फंस गए थे, और इस वजह से वो दैट्स वाई ही वॉज जस्ट फीलिंग स्कैरी. जैसे ही उसने डॉग को वहाँ से आते हुए देखा, सो ही हैव जस्ट रेन अवे. So here you can know this story or you know the character of Vera. कि Vera का character कैसा था, she was a very imaginative girl, बहुत imagine करती थी चीज़ों को और quickly story बना देती थी. So this is the basic of this story and this is the surprise ending also, as we have already discussed in the previously, कि जो Hector Hugh Munro हैं वो अपनी surprise ending के लिए जाने जाते हैं. ये भी एक surprise ending ही है कि एक डिफरेंट ही स्टोरी जो थी, मिसेस सेपल्टन थे उनको उस बात का पता ही नहीं चल पाया और उनको पता नहीं चला कि व्हाट हैपन सडनली, एंड वेरा ने एक इमेजिनेटिव स्टोरी उनके सामने बता दी. स्टूडेंट्स,
Here you can see the last line of the story. The last line of the story is, romance at short notice was her specialty. Here you can see the meaning of romance, mystery. Mystery, you know, rahasya, excitement and adventure. Ye sari qualities kiski thi? Vera ki. One another word meaning is also here, snarling. Means showing teeth and making an angry sound. दांतों को दिखाते हुए angry sound निकालना है ना, जैसे कि dogs वगैरह करते हैं, जो doggies जब barking करते हैं, that thing. So you can read the last line of the story. Romance at short notice was her specialty. ये उसकी specialty थी, चीज़ों को रहस्यमय बनाना, excited बनाना, adventurous बनाना. This is the specialty of Vera. And we have already read this story ki Vera is a young girl of 15 hai na, and was prone to making up stories and playing tricks on unsuspecting people. Kyunki usko pata tha ki jo Mr. Nuttall hai, he don't know anything about Mrs. Appleton's, and Mrs. Appleton also did not know anything about Mr. Nuttall. To usko pata tha ki dono ek dusre ke bare mein kuch bhi jante nahi hai. When I will make one imaginative story, one mystery I can create. क्योंकि जो story उसने Mr. Nuttall को सुनाई, that was also imaginative. And जो story उन्होंने उसने Mrs. Appleton को बताई, that was also imaginative. So this is her speciality. Actually she was just trying to make excitement. वो कुछ excitement चाहती थी अपनी life में, ये उसकी speciality थी, कुछ mystery करना चाहती थी. So that's why this is the last line, which one is showing कि romance at short notice was her specialty. The meaning of romance is here mystery, रहस्य, ताकि जो Mr. Nuttall थे उनको तो कभी पता ही नहीं चल पाएगा कि what was the reality. And Mrs. Appleton also did not know कि what is the reality, why he ran away, क्योंकि दोनों को ही नहीं पता, दोनों के लिए एक रहस्य हो गया था. Mr. Nuttall के लिए भी कि I don't know how it can be possible the three people, those who have just died before 3 years ago, how they can come back. और Mrs. Appleton को भी था कि I don't know, ये कैसा व्यक्ति है जो उस तरीके से normal मुझसे बात कर रहा था और last में बिना कुछ बोले, बिना hi hello, बिना bye किए इस तरीके से भाग गया यहाँ से. So this is the mystery for both of them. ये दोनों के लिए ही एक mystery थी. So romance at short notice was her speciality. So I hope you have understood this line. Students, now I will tell you the basic theme of the story. Or I think theme you can write by your own self. आपको story अगर समझ में आ गई है तो आप theme भी अपने according लिख सकते हैं. But otherwise I will just tell you. The theme of this story is about empowerment. This is the story about the empowerment. Empowerment means कि उसके अंदर जो confidence था, किसके साथ, Vera के साथ, के पास जो confidence था, that's why वो दो लोगों को इतने इजीली, उसने दो लोगों को कोई ऐसी स्टोरी बताई, ऐसी कहानी बताई, एंड बोथ ऑफ देम बिलीव्ड हर, और दोनों ने ही उसकी बातों पर बिलीव कर लिया. मिसेस एपल्टन्स 15 इयर्स ओल्ड नीस कुड इजीली बी द मोस्ट पावरलेस पर्सन इन दिस स्टोरी. इवन वो कोई बहुत ज़्यादा पावरफुल पर्सन नहीं है स्टोरी में, उसका कैरेक्टर मेन नहीं है, बट फिल बी येट शी मैनेज टू कंट्रोल द इमोशंस and thoughts of all the other characters through her manipulations. लेकिन वो अपने manipulation के जरिए जो वो बातें बनाती है और जो उसकी thinking है, sudden जो वो story बनाती है अपने emotions और whatever she was just telling the story, उसके face पर ऐसे बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि whatever she is telling all is real, उसमें कुछ fake नहीं है. So this is the quality of that one girl Vera, जिसको हम बोलेंगे empowerment. इवन उसका कैरेक्टर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग स्टोरी में नहीं है, बट फिर भी द इमोशंस एंड द थॉट ऑफ ऑल अदर्स कैरेक्टर, और उसके इमोशंस और थॉट्स सारे कैरेक्टर्स को मैनिपुलेट कर देते हैं. सो दिस इज द बेसिक थीम ऑफ द स्टोरी. आई थिंक यू ऑल हैव एन्जॉय द स्टोरी, और इस स्टोरी को आप एक दो बार पढ़िए, सुनिए बार बार, एंड आई होप यू ऑल आर एन्जॉयड द स्टोरी. And now what another thing I just wanted to tell you, all the word meaning
यू हैव टू लर्न प्रॉपरली बिकॉज दीज आर द लिटरेरी वर्ड्स. ये लिटरेरी वर्ड्स हैं जो आपको स्टोरी लिखने में काम आएंगे. सो ऑल द डिफिकल्ट वर्ड्स और द वर्ड मीनिंग, दीज आर द डिफिकल्ट वर्ड्स ऑल्सो विच वन हैव गिवन इन द रेड एंड द डिफिकल्ट वर्ड्स ऑल्सो एंड द वर्ड मीनिंग ऑल्सो. सो दीज वर्ड मीनिंग विच वन आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड, यू शुड हैव टू लर्न प्रॉपरली. एंड दिस वर्ड मीनिंग आई विल प्रोवाइड यू अलॉन्ग विद द नोट्स. So student, this is the summary of the story. I hope you all have enjoyed the story, and this is a very interesting story also. And you can see in the end, the surprise ending also you have seen in the story, which one we have already discussed in the first paragraph when I told you about the Hector Hugh Munro, and he is famous for his surprise ending. So this is the story. Now students, you have to write this story in your own words. I think you can write it very well. Thank you and have a nice day. अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, अच्छे से पढ़ाई करिए. आई होप यू ऑल हैव एंजॉय. कीप इट अप. थैंक यू.